पंख सूंघती, साबुन सूंघती और कभी कभी तो मम्मी का चप्पल भी सूंघ लेती थी। उसे हर नई खुशबू में मजा आता था। एक दिन गप्पू ने एक शरारत की। उसने गलती से मिर्ची का डिब्बा सूंघ लिया। और फिर क्या हुआ? एक जोरदार आवाज आई, आ आ आछू। गप्पू की छींक इतनी जोरदार थी कि सब कुछ हिल गया। उसकी एक छींक से बिल्ली पानी में गिर गई, कौए की टोपी उड़ गई और मेंढक का प्यारा फ्रॉक हवा में लहरा गया। सब हैरान रह गए। सब बोले, अरे गप्पू, तू बतख है या कोई तूफान? गप्पू थोड़ी शर्माई और बोली, अब से मैं बस गुलाब सूंघूंगी। तो बच्चों, ज्यादा सूंघना कभी कभी बहुत मजेदार हो सकता है, पर ध्यान रखना भी बहुत जरूरी है।